प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदनान कश्मीरी और आज मैं आपको एक बहुत ही खूबसूरत वीडियो दिखाने के लिए जा रहा हूं। सबसे पहले मैं चंद बातें आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं और उम्मीद करता हूं आपको मेरी वीडियो बहुत अच्छी लग रही होंगी। आप मेरी वीडियो पे रियली इंजॉय कर रहे होंगे। तो दोस्तों, अगर आप लोग कश्मीर को देखना चाहते हैं, कश्मीर की वादियों की सैर करना चाहते हैं, तो आपका दोस्त अदनान कश्मीरी आपको खूबसूरत वादियों की घर बैठे सैर करवा रहा है। उम्मीद करता हूँ आपको कश्मीर की ब्यूटी, कश्मीर की खूबसूरती और प्योर नेचर बहुत पसंद आ रही होगी। और आप भी प्लीज़ कमेंट्स करके बता दिया करें आपको मेरी वीडियो कैसी लगती हैं और आप कितना अच्छा फ़ील करते हैं मेरी वीडियो से। प्योर नेचर है ये। आज मैं आपको जो दिखा रहा हूँ, देखें यहाँ पे भी कितनी प्योर नेचर है। जो रिसलिंग बर्ड्स हो रही है, कितना प्यारा साउंड है। नेचर देखें आप। और सारी बातें छोड़ें, आज मैं जो आपको खूबसूरत और ख़ूबसूरत तरीन जगह की सैर करवाने के लिए जा रहा हूँ, वो है कश्मीर का दूसरा बड़ा शहर, जिसको कोटली आज़ाद कश्मीर कहते हैं। खूबसूरती के लिहाज से बहुत ही खूबसूरत शहर है और आबादी के लिहाज से भी बहुत बड़ा शहर है। बेशुमार इसमें खूबसूरतियाँ समोई हुई हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लग रही होगी और कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और नाज़रीन, आज जो मैं आपको वीडियो दिखाने के लिए लेके जा रहा हूँ, ये बहुत ही खूबसूरत है। और कोटली के जो मोस्टली लोग हैं वो यूके में हैं। मैं ये खूबसूरत वीडियो उन लोगों के लिए भी शेयर कर रहा हूँ जो अपने इलाके को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, और वैसे भी आप लोगों के लिए भी कर रहा हूँ जो कश्मीर में नहीं हैं, जो कश्मीर से दूर हैं, पाकिस्तान में हैं और दीगर कंट्रीज़ में हैं। मुझे नहीं सही पता कि कहाँ कहाँ पे मेरी वीडियो देखी जा रही हैं। बहरहाल जहाँ जहाँ पे भी हैं, ये मेरी वीडियो आप लोगों के लिए बहुत खूबसूरत सी वीडियो है, आप लोगों के लिए शेयर कर रहा हूँ। और इस उम्मीद के साथ कि आप बहुत इंजॉय कर रहे होंगे और कश्मीर की वादियाँ आप बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से इंजॉय कर रहे होंगे। और ये खूबसूरत प्योर नेचर है जो ये आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो दोस्तों, ऐसी खूबसूरत वीडियोस हमारे चैनल पे मौजूद हैं। आप अपना टाइम निकाल के देख लिया करें। और इंशाल्लाह अभी जो कश्मीर का मौसम होने के लिए जा रहा है, जो कि सब्ज़ा ही सब्ज़ा, क्योंकि बहार आ रही है और इतनी खूबसूरत। दोस्तों, छोड़ें सारी बातों को, इंशाल्लाह मिलते हैं आपके साथ दोबारा। ऐसी खूबसूरत वीडियो लेके मैं आऊँगा। तो दोस्तों, लाइक कर दिया करें। आपके लाइक करने से आपका कुछ नहीं जाता, लेकिन मुझे बहुत खुशी होती है जब आप मेरी वीडियो को लाइक करते हैं। तो थैंक यू। कीप सेफ। अल्लाह हाफिज़। टेक केयर।